ये लड़की साइकिल से अपने घर जा रही थी, तभी इसे रास्ते में बीच रोड पर बहुत बड़ा सांप लेटा हुआ दिख जाता है, जिसे देखकर ये लड़की बहुत डर जाती है और वहीं पर अपना साइकिल छोड़कर भाग जाती है। कुछ देर बाद इसी रास्ते से एक बाइक पर दो लोग बैठकर आ रहे थे और जब ये लोग इस सांप को देखते हैं तो ये लोग भी बहुत डर जाते हैं और वहीं पर अपना बाइक पटक कर भाग जाते हैं। थोड़ी देर बाद वहाँ पर 4-5 लड़के डंडे लेकर आ जाते हैं उस सांप को मारने के लिए और जब ये लोग इस जगह पर पहुँचते हैं तब तक ये सांप यहाँ से भाग गया होता है। फिर ये सभी लोग मिलकर उस सांप को खोजने लगते हैं। आखिर ये सांप कहाँ छुप गया, चलिए देखते हैं। इससे पहले अगर आप इंडिया से देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। काफी देर खोजने के बाद जब ये लोग इस नाली के ईंटे को हटाकर देखते हैं तो सभी लोग दंग रह जाते हैं, क्योंकि ये सांप इस नाली में ही छुपा हुआ था।